ये कहानी है उन लाखों युवाओं की जो दिन रात मेहनत करते हैं, पर सिस्टम उन्हें इग्नोर करता है। 12 मार्च 2025 एसएससी सीजीएल का रिजल्ट आया और एक बड़ा हंगामा मच गया। दोस्त, नॉर्मलाइजेशन नॉर्मली कोबोर्ड कैलकुलेशन है या मैनिपुलेशन? आंसर की आई, लेकिन गलतियों से भारी हुई थी। टाइपिंग टेस्ट में स्टूडेंट्स को एब्सेंट दिखाया गया। कीबोर्ड काम नहीं कर रहा था, सिस्टम टेस्ट के बीच में बंद हो गया। कोई सीसीटीवी फुटेज नहीं मिली, ना ही दोबारा टेस्ट हुआ। मीडिया चुप है, नेता चुप हैं। पर स्टूडेंट्स सदकों पर हैं, पोस्टर्स और उम्मीद के साथ। क्या ये भारत का सबसे बड़ा ग्रेजुएट लेवल एग्जाम है? अब वक्त है ट्रांसपेरेंसी का। नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला पब्लिक होना चाहिए। टाइपिंग टेस्ट का ऑडिट होना चाहिए। नेशनल स्टूडेंट ग्रीवेंस फोरम बनाया जाना चाहिए। ये सिर्फ एक पेपर नहीं है, ये सपनों की परीक्षा है। अगर हम अब भी चुप रहे तो अगली पीढ़ियां भी इस अंधेरे से गुजरेगी। तो अब आवाज उठाओ, क्योंकि जब स्टूडेंट्स चुप हो जाते हैं तो सिस्टम अंधा हो जाता है।